कहानी है एक ऐसे प्यार की जिसका जन्म बचपन में हुआ था, मगर उम्र भर इंतजार ने उसे अमर बना दिया। राजा नरवर के पुत्र ढोला और राजा पिंगल की बेटी मारू, इन दोनों की बचपन में ही शादी कर दी गई थी। मगर समय ने ऐसी करवट ली कि ढोला सब कुछ भूल गया। सालों बीत गए। मारू हर दिन किले की छत पर बैठकर उसी राह को देखती जिससे उसका पिया उसे लेने आएगा, पर वो राह वीरान रही। और फिर एक दिन मारू ने अपने महल से एक चिट्ठी भेजी। ढोला, क्या तुम्हें याद है, तुम्हारा कोई बचपन का वादा अधूरा है। हवा की सरसराहट, पत्र उड़ता हुआ। क्या ढोला को वो चिट्ठी मिलेगी या उसकी किस्मत में अब कोई और लिखा जा चुका है। मारू की भेजी गई वो चिट्ठी चलते चलते आखिरकार पहुंच ही गई नरवर के राजा ढोला तक। ढोला ने कांपते हाथों से चिट्ठी खोली। जैसे ही वो शब्द पढ़े उसका चेहरा पीला पड़ गया। तुम मुझे भूल गए ढोला, मगर मैं हर रोज तुम्हें याद करती हूँ। वो चुपचाप महल की बालकनी में आकर खड़ा हो गया। मारू, मैं कैसे भूल गया तुझे। ढोला ने उसी समय फैसला किया, मैं जा रहा हूँ मारू को लेने। मगर ये बात मालवनी ने सुन ली। वो स्त्री जो ढोला को अपने मुंह में बांध चुकी थी, उसकी आंखों में जलन थी और मन में चाल। अगर ढोला गया तो वापस नहीं आएगा। और उसी रात मालवनी ने एक काली साधिका को बुलाया और कहा, ढोला को कभी मारू तक मत पहुंचने देना। क्या ढोला निकल पाएगा सफर पर, या कोई अंधेरा उसके रास्ते में पहले ही बिछ चुका है। कि ढोला ने तय कर लिया था, अब कोई ताकत उसे मारू से मिलने से नहीं रोक सकती। सूरज की तपती रेत पर वो ऊंट पर सवार हो निकला, सपनों की तरफ नहीं, अपने फर्ज की ओर। लेकिन हर कदम के साथ एक साया उसके पीछे चल रहा था। मालवनी की भेजी गई वो काली साधिका, जिसने रेगिस्तान के बीचों बीच एक मायावी जंगल खड़ा कर दिया। ढोला का ऊंट उस जंगल में घुस गया और सब कुछ बदल गया। धूप अंधेरे में बदल गई, आवाजें गूंजने लगीं। तू कभी नहीं पहुंच पाएगा। ढोला ने ऊंट रोका। कौन है वहां? और तभी झाड़ियों में से निकली एक औरत, चेहरे पर घूंघट, हाथ में त्रिशूल और आंखों में मौत। क्या ढोला ये मायावी जंगल पार कर पाएगा, या उसका सफर यहीं खत्म हो जाएगा? ढोला का ऊंट रुक चुका था और सामने खड़ी थी वो काली साधिका। उसकी आंखों में आग थी, आवाज में जहर। तू ढोला है? ढोला ने साहस से कहा। हाँ, और मैं अपनी पत्नी मारू को लेने जा रहा हूँ। हट जाओ मेरे रास्ते से। साधिका मुस्कुराई। अगर इतनी ही मोहब्बत है तो चलो मेरी आंखों में देखो और बताओ कि क्या सच में तुम उसी के हो। ढोला की आंखें अचानक भारी हो गईं। उसका सिर चकराने लगा। मंत्र फेंका गया था उस पर। ऊंट पीछे हटने लगा जैसे डर गया हो। ढोला ने आंखें बंद की और मारू की आवाज कानों में गूंजी। ढोला, हार मत मानना। अगले ही पल उसने तलवार खींच ली। अगर मोह को मारने के लिए तलवार उठानी पड़ी तो मैं उठाऊंगा। और फिर शुरू हुई एक रूह कंपा देने वाली लड़ाई, प्रेम बनाम मायाजाल। क्या ढोला साधिका को हरा पाएगा, या इसी जंगल में कहीं गुम हो जाएगा उसका प्यार? ढोला का शरीर थक चुका था, पर उसका इरादा अभी भी आग से भरा था। काली साधिका ने झपट्टा मारा। उसकी त्रिशूल ढोला के कंधे को चीर गई। अगर ढोला गिरते हुए भी बोला, मेरे शरीर को जला सकती हो पर मेरे प्यार को नहीं। और फिर एक बिजली सी चमकी। ढोला ने अंतिम ताकत से उठकर त्रिशूल छीन लिया और साधिका के ठीक सामने खड़ा हो गया। अब रास्ता छोड़ो या इतिहास में दफन हो जाओ। साधिका हंसी और राख बन गई। हाँ, वो असली थी ही नहीं, बस एक माया थी, मालवनी की माया। ढोला निकल पड़ा आगे। उधर मारू की उम्मीद अब टूटने लगी थी। वो अब तक क्यों नहीं आया? क्या वो मुझे भूल गया? मारू ने ऊंट मंगवाया और कहा, अगर मेरा ढोला नहीं आया तो मैं अब किसी और की नहीं रहूंगी। क्या मारू अब मौत को गले लगाएगी, या भाग्य का आखिरी मोड़ बाकी है? मारू की आंखों में अब एक उम्मीद थी और ढोला का दिल भी उसी उम्मीद में खो गया था। वो अपनी पूरी ताकत लगाकर आखिरकार मारू के महल के पास पहुंच ही गया। लेकिन जब वो महल के भीतर घुसा, उसे मारू का दर्द महसूस हुआ। मारू ऊंट पर सवार हो किले से कदमों से कदम मिलाते हुए अंधेरे की ओर बढ़ रही थी। अगर ढोला नहीं आया तो मैं यहीं रुक जाऊंगी। पर तभी एक चमत्कारी आवाज सुनाई दी। मारू। मारू रुक गई। आंखों में आंसू थे मगर दिल में एक उम्मीद भी। उसने पलट कर देखा, वो ढोला था। मुझे नहीं भूल सकती और मैं भी तुम्हें कभी नहीं भूल सकता। ढोला ने मारू को अपनी बाहों में ले लिया। दोनों के दिलों में एक जुड़ाव था, समय और रास्ते की बाधाओं से ऊपर था। हमारा प्यार अमर है। इसी तरह ढोला और मारू का प्यार माया और अंधकार से निकलकर सच में एक छाप छोड़ गया। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें।